घबराइए मत। आप धर्मनगरी कुरुक्षेत्र के रेलवे स्टेशन पर जो तस्वीरें देख रहे हैं वह सच में कोई आतंकवादी घटना नहीं है। ये कुरुक्षेत्र जिले की जीआरपी और रेलवे पुलिस प्रोटेक्शन फोर्स के अभ्यास यानी मॉक ड्रिल का एक हिस्सा है। कुरुक्षेत्र जिले के साथ साथ कई स्टेशनों को बम से उड़ाने की धमकी के बाद जिले के रेलवे स्टेशन की सुरक्षा कड़ी कर दी गई है और शुक्रवार को पुलिस द्वारा विशेष अभियान यानी मॉक ड्रिल किया गया। आतंकवादी गतिविधियों से निपटने के लिए आरपीएफ और जीआरपीएफ के जवानों ने आज रेलवे स्टेशन पर मोबाइल डिमॉन्स्ट्रेशन किया, जहां पर पुलिसकर्मी को आतंकवादी के रूप में बिठाकर काबू किया गया। जीआरपी थाना प्रभारी ने बताया कि वो हर स्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं और किसी तरह की अप्रिय घटना ना हो उसके लिए भी तैयार हैं। आने जाने वाले यात्रियों को सूचित भी किया जा रहा है कि अगर वह कोई लावारिस वस्तु देखें या कोई संदिग्ध व्यक्ति दिखे तो तुरंत जीआरपी आरपीएफ को सूचित करें। पंजाब केसरी टीवी चंडीगढ़ के लिए कुरुक्षेत्र से अशोक यादव की रिपोर्ट।